गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते अच्छे होंगे। तो अभी देखिए हम जा रहे हैं ड्यूटी और अभी बज रहा है 8 और देखिए इधर कितना मस्त मौसम किया है, बादल पूरा किया है और लग रहा है कि जैसे बारिश वारिश होगा। तो कैसे हैं आप लोग और बताइएगा। तो मौसम आज बहुत ठंडा ठंडा कल से ही किया है, लेकिन रात में गर्मी कर रहा है और सुबह में ठंडा ठंडा मौसम कर रहा है। आप लोग देख सकते हैं कितना मस्त मौसम है। सकते हैं कि हम अभी तैयार होके जा रहे हैं ड्यूटी और कैसे लग रहे हैं कमेंट में ज़रूर बताइएगा। बारिश भी आना शुरू हो गया।